नमस्कार दोस्तों, होम्योपैथी विद सचिन में आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपके कानों में से बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है, घंटी बजने की या अलग अलग किसी भी तरीके की आवाज़ें आती हैं, जब आप ऐसी जगह होते हैं जो शांत होती है, जहाँ पे ज़्यादा आवाज़ नहीं होती है। लेकिन जब आप कहीं ऐसी जगह जाते हैं, भीड़ भाड़ वाली जगह जहाँ बहुत ज़्यादा साउंड पहले से ही है, वो सिनेमा हॉल हो सकता है, कहीं डीजे बज रहा है, कहीं गाना बजाना हो रहा है, बाजे बज रहे हैं ऐसी जगह, तो वहाँ आवाज़ें ज़्यादा नहीं आती हैं। आवाज़ें ज़्यादा कहाँ पे आएंगी? जहाँ पे कम आवाज़ है ऑलरेडी पहले से ही। होम्योपैथी में एक बहुत अच्छी मेडिसिन है इस प्रॉब्लम के लिए, उसका नाम है इग्नेशिया अमरा। इग्नेशिया अमरा 30 की दो दो बूंदे जीभ पे दिन में 2 बार सुबह शाम लेंगे, लगभग 10 से 15 दिन तक आप देखेंगे कि स्थिति बहुत जल्दी ही ठीक हो जाएगी और ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए ठीक होने की तरफ बढ़ेगी। थैंक यू।